गाइस इस वीडियो में हम बात करेंगे उन पेशेंट्स के लिए जो बार बार अपने दांतों को घिसते हैं, सोचते समय, गुस्सा करते समय या फिर रात को सोते समय। ये देखिए, इस तरीके से जब हम बार बार अपने दांत घिसते हैं तो बहुत जल्द ही उनकी जो दांत की नस है वो बाहर निकल कर आ जाती है। और यही वो टाइम है जब आपको ठंडा गर्म पानी लगने लग जाता है, दांतों में झनझनाहट लगने लगती है या फिर कभी कभार दर्द भी होने लग जाता है। अंत में क्या होता है, आपको रूट कैनाल ट्रीटमेंट करवाना पड़ता है, यानी दांतों की नसों का इलाज। और जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए दिल्ली 5 डेंटल क्लिनिक और नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करिए।